वो रोज़ा रसूल और ये 3 नंबर गेट, वो सामने मस्जिद इमामा। ये कोने पे 310 नंबर गेट के बिल्कुल कोने के साथ ये टूटियाँ लगाई गई हैं। ठीक है जी, ये देखें, यहाँ से आप अपनी बोतलों में, कूलर में या जिस तरह का भी आपके पास बर्तन है वहाँ से आप ज़म-ज़म फ्री भर सकते हैं। ये टूटियाँ लगाई गई हैं, यहाँ टूटियों से जो है वो आप ज़म-ज़म भर सकते हैं।